हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरी किचन में। आज मैं इस बदलते मौसम में जुकाम के लिए एक ऐसा घरेलू उपाय लेकर के आई हूँ जिसको आप एक बार लेंगे तो आपको चाहे कितना भी ज़्यादा जुकाम हो, नज़ला हो, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो बस आपको बताए गए तरीके से इसका इस्तेमाल करना है और देखिएगा इसका जो जादू होगा वो आपके नज़ले जुकाम को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देगा। तो आपकी किचन में ही मौजूद कुछ चीज़ों से ये बन के तैयार हो जाएगा, आपको बाहर से कुछ लाने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि हरी इलायची हम सबके किचन में होती है। हरी इलायची हमारे जो नज़ले जुकाम को बिल्कुल जड़ से ख़त्म करती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि मैंने इसमें जो ये नुस्खा बताया है कि आपको कितनी मात्रा में लेना है, किस टाइम लेना है, ये सारी बातें मैंने आगे आपको इस वीडियो में शेयर की है। तो वीडियो को बिना स्किप किए ज़रूर देखिएगा। तो ये जो हरी इलायची होती है फ्रेंड्स, ये हमारे नज़ले जुकाम को बिल्कुल ठीक कर देती है। अगर आप एक इलायची डेली चाय में या दूध में डाल करके पीते हैं तो आपको कभी भी जैसे बदलते मौसम में ये वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, बिल्कुल भी नहीं होगा। आपको लेना है 1 या 1.5 गिलास पानी लेना है और इस पानी के अंदर आपको ताज़े 4 तुलसी के पत्ते डाल देने हैं। तो तुलसी के पत्तों को अच्छे से धो करके डालें, क्योंकि बारिश का मौसम है तो हमें हर चीज़ अच्छे से सफाई से रखनी है। तो ये मैंने 4 तुलसी के पत्तों को इस पानी के अंदर डाल दिया है फ्रेंड्स। और देखिएगा आपको इतना जल्दी आराम लगेगा इससे कि आप बिना दवाई खाए अपने नज़ले जुकाम को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। जैसे ही सुबह उठते ही छींकें आनी शुरू हो जाती है और नाक से पानी बहने लगता है, गले में दर्द हो जाता है, ये आपका बिल्कुल दूर हो जाएगा। और आपको एक इलायची लेनी है, एक इलायची ही इसके लिए काफ़ी है। बहुत ही इसका असर हमारे जो नज़ले जुकाम पर इतना जल्दी पड़ता है, नज़ले जुकाम को बहुत ही जल्दी दूर करती है। तो फ्रेंड्स, इलायची को हमेशा अच्छे से कूट करके लें, जो इसके अंदर दाने होते हैं, ताकि वो अच्छे से इसके पीस करके और ये हमारे नज़ले जुकाम को बिल्कुल ठीक करेगा। तो ये मैंने पानी के अंदर डाल दिए हैं फ्रेंड्स। अब हमको करना क्या है, गैस के फ्लेम को ऑन करके इसको गैस पर हमें रख देना है। इसे अच्छे से पकाना है और पका करके देखिएगा हम इसको बाद में कैसे लेंगे, इसमें और क्या चीज़ें डालेंगे जिससे कि हमारा जो नज़ला है बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। बारिश का मौसम जैसे शुरू होता है, छोटे बच्चों को, बड़ों को भी आजकल नज़ला जुकाम बहुत ज़्यादा हो रहा है। नज़ले जुकाम के साथ साथ गले में दर्द हो जाता है, गले में इन्फेक्शन हो जाता है और किसी किसी के गले में तो सूजन भी आ जाती है। तो ये जो आपको मैं घरेलू नुस्खा बता रही हूँ, ये आपकी सारी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर देगा। बस आपको इसको बताए गए अनुसार इसको लेना है। जैसे ही हम इस नज़ले जुकाम को में हमारे छाती में भी दर्द होने लगता है और जैसे हम थोड़ा सा चलते हैं तो हमारी सांस भी फूलने लगती है। बहुत ज़्यादा समस्या ये हो रही है, बड़े बुजुर्गों की सांस बहुत ज़्यादा फूल जाती है जैसे ही उनको नज़ला जुकाम होता है। तो आप इस नुस्खे को छोटे बच्चे से लेकर के बड़े बुजुर्गों तक किसी को भी दे सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि छोटे बच्चों को भी बहुत जल्दी जुकाम नज़ला हो जाता है और बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो आप इस नुस्खे को किसी को भी दे सकते हैं। आप बिना दवाई खिलाए अपने बच्चों को, अपने घर में सभी सदस्यों को इस नुस्खे से ठीक कर सकते हैं, क्योंकि तुलसी का पौधा भी सबके घर में होता है। तो ये जो तुलसी के पत्ते होते हैं बहुत ही ज़्यादा हमारे नज़ले जुकाम को दूर करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको लास्ट में आपको एक तरीका और बताऊंगी जिससे कि आपका जो ये जुकाम है, खांसी है, बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तो ये पानी हमारा अच्छे से पक गया है, इसको हमें 5-6 मिनट अच्छे से पका लेना है। अब आपको इसको एक छलनी से छान लेना है फ्रेंड्स, और आपको इसको एक बार सुबह लेना है, एक बार शाम के टाइम लेना है। आप इसको अगर बच्चों को दे रही हैं तो बच्चों को इसकी आधी मात्रा दे सकती हैं, अगर बड़ों को दे रही हैं तो बड़ों को ये पूरा गिलास भर के आप दे सकती हैं। इसको लेने के बाद आपको 15 मिनट तक कुछ भी नहीं खाना है। तो आप इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर लेंगे तो आपको और भी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो आप इसमें शहद मिला कर के लीजिएगा और देखिएगा आपका 2 बार लेने से ही आपको कितना ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। आपकी खांसी भी दूर होगी, नज़ला जुकाम भी दूर होगा और आपको सांस लेने में भी कोई परेशानी नहीं होगी। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव घरेलू नुस्खा है फ्रेंड्स। एक बार इसे ज़रूर आजमाइएगा। और आपको एक तरीका और बताती हूँ कि इससे भी आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। आपको तुलसी के पत्ते लेने हैं और इसे पानी के अंदर अच्छे से उबाल लेने हैं
और इस तरह से उबलते ही पानी की आपको भाप लेनी है। और देखिएगा आपका जो गला है, गले में दर्द है, गले में इन्फेक्शन है, सूजन है, वो भी दूर होगी, जुकाम भी दूर होगा। और उसके साथ साथ आपको अगर खांसी हो गई है, खांसी भी इससे दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब मिलती हूँ अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। सबको मेरी नमस्ते।